ये जी आई है गाड़ी हमारे पास, इसका हेड ओवर है और इसके जो है ना रिंग पिस्टन वगैरह चेंज हो रहे हैं, इसके पीस चेंज हो रहे हैं। ये देखें, इसको ग्राइंडिंग कर दिया ऊपर से, इसमें जो है ना थोड़ा थोड़ा पेपर भी लगा दिया, सैंड पेपर। ये इसका ये देखें सामान पड़ा होगा, भी सर्विसिंग चल रही है इसकी, और ये इसका सामान जो है ना सर्विस करके रख दिया। ये देखें, ये इसकी सफाई हो गई है। ये इसके रिंग निकाल के हमने फेंक दिए, रिंग इसके ख़त्म हो गए हैं। ठीक है, ये गैस किट वगैरह ये चेंज होंगे। देखें बिल्कुल रस्ट हो गई है, और एग्जॉस्ट की गैस किट भी ठीक है। पीस वगैरह इसकी ये देखें, पीस वगैरह इसके ठीक हैं, लिहाजा इसके रिंग ही डालने हमने। तो कस्टमर की डिमांड थी कि बस इसको जो है ना पूरा कर दें। ओके जी, अकबर को दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।